अनीका स्ट्रीम लाइव। तो आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक इम्यूनिटी बूस्टर या कह सकते हैं एक आयुर्वेदिक काढ़ा, जो कि आजकल के बदलते मौसम में होने वाली सर्दी जुकाम बुखार से आपको राहत दिलाने में आपकी मदद करेगी। वीडियो एंड तक जरूर देखना और लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है वो सारी सामग्री यानी इंग्रेडिएंट्स जो कि हमें इस इम्यूनिटी बूस्टर को बनाने के लिए चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले है हमारे पास ये हल्दी पाउडर, एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी, एक टुकड़ा अदरक, 2 तेज पत्ते, 15 से 16 काली मिर्च, 5 लौंग, 2 इलायची, एक बड़ा टुकड़ा मिश्री में 10 से 15 फ्रेश तुलसी के पत्ते। तो सबसे पहले हम ये लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, अदरक और इलायची इन सब को मिला के क्रश कर लेंगे। थोड़ी देर इसे कूटने के बाद यह हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब हम गैस पर पतीले को चढ़ाकर पानी गरम करेंगे। यहाँ पर हमने 3 कप पानी यूज किया है। आप अपनी जरूरत के अनुसार ज्यादा या कम कर सकते हो। पानी थोड़ा सा वार्म होने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर कितना बेनिफिशियल है ये तो आप सभी को पता ही है। फिर इसमें हम डाल रहे हैं हमारा वो मिक्सचर जो अभी हमने कूट के रेडी किया था। अब हमारे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स है तेज पत्ता और तुलसी पत्ता, और अभी इन्हें भी हम हल्के गर्म पानी में डाल देंगे। और अब हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट एक बड़ा टुकड़ा मिश्री का। मिश्री हम यूज कर रहे हैं इसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। आप इसकी जगह पर हनी या फिर गुड़ का भी यूज कर सकते हो। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम में बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हो इसमें कितना अच्छा बॉईल आया है। अब हम इसे ग्लास में छान लेंगे और ये अब पीने के लिए रेडी है। सो फ्रेंड्स, बातों ही बातों में रेडी है हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा। ये टेस्ट में भी अपने लुक और कलर के जैसा ऑसम था। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी और ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करने के साथ वो साइड वाला बेल आइकन भी दबा देना। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।